गुड मॉर्निंग, आई एम डॉक्टर शरद तिवारी फ्रॉम भोपाल। आज मैं आपके सामने एक कफ सायरप जो एक अच्छा प्रोडक्ट है इसके बारे में जानकारी देने के लिए आया हूँ। इसका नाम है एमरोडिल एस। इसमें कंटेंट है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड सल्बूटामोल सायरप। ये 100 ml की बोतल है जो कि लगभग ज़्यादा महंगी नहीं है और ये अरेस्टो फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड की मैन्युफैक्चर की हुई सायरप है। इसको आप इन केस ऑफ अस्थमा, ड्राई कफ और